लोग तो मिस्टर बीस्ट को जानते ही होंगे, अगर नहीं जानते तो जानने की कोशिश भी मत करना। अगर क्यों? क्योंकि ये बंदा करोड़ों की गाड़ियाँ मैथ वाले टीचर के घर पे फेंक मारता है। मजाक से हटके ये बंदा करोड़ों की गाड़ियाँ उल्ट पुल्ट कर एक्सपेरिमेंट करता है, जिसे देखकर तुमको चक्कर ना आने लगे, इसलिए बोल रहा हूँ। हाँ तो बातें हैं मेन मुद्दे पे। मिस्टर बीस्ट का हिंदी वाला चैनल ये डब करते हैं। तो टग ऑफ वॉर में 120 में से सिर्फ 60 ही बचे हैं। तो टग ऑफ वॉर में 120 में से अब 60 ही बचे हैं। नाम तो नहीं बताऊंगा, लेकिन हाँ कुछ नहीं, बस चैनल सब्सक्राइब कर लेना। बाय।